हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हमारा पास आया है रॉयल एनफील्ड PS6 का जो इंजन से अजीब सा साउंड आ रहा है। पहले आप लोग साउंड सुन लीजिए। इसका जो साउंड कर रहा था वो टेबिट का साउंड है। टेबिट का साउंड क्यों कर रहा है वो भी आप लोगों को दिखाने वाला है। मेरा चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर कमेंट करिए। ये देखिए टेबिट का जो रोकार है कितना लूज है, क्या कारण से लूज हुआ है वो भी आप लोगों को दिखाने वाला है। वीडियो का फर्स्ट से लास्ट तक बने रहे। उसका जो टेबिट साउंड है क्या कारण से हो रहा था ये भी आप लोगों को दिखाएंगे। अभी हम हेड ब्लॉक निकाल दिया। ये हमें अंदर में रहता है 2 पिन और एक रहता है 5 mm एलन की बोल्ट और लॉक पाती। ये देखिए दोस्तों, ये जो हाइड्रोलिक देख पा रहे हो आप लोग, ये हाइड्रोलिक ख़राब होने के बाद ये साउंड होता है। जब तक इसका अंदर में ऑयल लोड रहेगा तब तक ये साउंड नहीं करेगा। जब ये ऑयल लीकेज होता है तब ये साउंड करने लगता है। तो लीकेज कब होता है, इसका अंदर में किट रहता है, किट ख़राब होने के बाद ये ऑयल लीकेज होता है, जाके ये साउंड करता है। तो आप देखिए ये हमें हम नया हाइड्रोलिक लगाएंगे। ये नया हाइड्रोलिक ये वाला अभी लगाएंगे। लगाने के बाद कुछ टाइम चलने के बाद धीरे धीरे इसका अंदर में और लोड होगा। लोड होने के बाद ये साउंड नॉर्मल जैसा हो जाएगा। ये जो देख पा रहे हो 2 पिन, एक एलन की बोल्ट और एक ये लॉक पाती। ये क्या करता है, हाइड्रोलिक को लॉक करके रखता है। यह हमें देखिए हाइड्रोलिक का लॉक लगा रहा हूँ। ये जो 2 पिन है, एक एलन की बोल्ट है और ये लॉक पाती है। क्या हमें देखिए हाइड्रोलिक फिट कर दिया और इस तरह से स्टार्ट होने के बाद ऊपर नीचे अप डाउन करता रहता है। यह हमें देखिए टाइमिंग किस तरह से सेट करना है। ये 2 डॉट है और नीचे में क्रैंकशाफ्ट में 2 डॉट है और ऊपर का जो क्रैंकशाफ्ट का ऊपर में जो पिनियन है वहाँ में 2 डॉट है। तो इस तरह से टाइमिंग सेट रहता है यह हमें।
अभी इस बुलेट को करेंगे स्टार्ट। अभी क्या होता है भाई लोग, इसका जो साउंड है 4-5 किलोमीटर चलने के बाद ये साउंड नॉर्मल होगा। इसका जो हाइड्रोलिक नया लगाया है वो हाइड्रोलिक के अंदर धीरे धीरे ऑयल लोड होगा, इसके बाद ये साउंड नॉर्मल होगा। ठीक है, तो वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा लाइक शेयर कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा करिए।